पता है। कोचिंग के लिए नहीं तो नहीं, कोचिंग की मत ले, वाटर सिटी ले। जल्दी उतर उतर उतर। वे उतर। पहले दूसरे की तो क्या दे। इधर इधर। अरे आगे तो मेन तो कुठल्यान खेळा मला काय खेळायचे नाही कुठल्यान लावा मला फक्त खेळायचे म्हटलं तू पण यांच्यासारखं वाटतं पैसे कमवायचे आहे रे एवढा कोंबडी म्हणून पैसे भेटणार आहे मैं मारा फिर। ये देख नॉक भी पड़ा मेरे को। आ जाओ कोई तो। मैं दिखूंगा नहीं किसको, जल्दी आ जाओ। बे जल्दी आ जाओ, सेफ हो, दूर से पड़ा है मेरे को। बोली दरवाजा खोलिए भाई। ये देख जादू। आवाज येते ना बाहेर अबे ये कौन दे रहा है? वो हैकर है क्या? किसे दे रहा है तो? ठाप ठू। एक गप करे आ ये का आ आ जैकलिन आया, देखते अंदर। ये किधर जाए? ओल्डी बोल ना। रुक, मैं तेरे को फॉलो करता हूँ, वो उधर ही है। अरे अरे वे उसके पास मत जा, अम्मी ना को। होय जेजेला होतं याच्या खाण्यात दोन बायटात मी चालू करू बशील बोलली इकडे या घरात ते चाटतो याला यशला का चाटत यश सोम यशला चाटतो ए मेरे को हेल्थ किट दे ना, हेल्थ किट नहीं तो बैंडेज दे ना। यश काय करू शॅम्पू नाही लावत बैंडेज ड्रॉप कर ना। वेनम बैंडेज ड्रॉप कर। काय नाही अबे मेरे पास एनर्जी तो दे, मेरी हेल्थ। अरे पागल अरे ये अब देखिए अरे मैं क्या किया बे? मेरे पास गन भी नहीं, एक गन तो दे मेरे को, मैं मारता हूँ। ये वो देख आ रहा है, पूछ डाला। एमो डाल। अबे कैसे मार रहा है वो? अबे वो कैसा मारा मेरे को, देखा? मैं पीक भी नहीं दिया। ये ले गन ले, वोल्डी गन ले, वोल्डी गन ले। वोल्डी हाथ से मारेगा। अरे दे रिवाइव दे, मैं भी हाथ से मारूंगा, रुक ना, रिवाइव देना। अबे मेरे को दो। मारला ए मेरे को दो, मेरे को दो। मेरे को लगा मैं मरने वाला हूँ। हाथ से मारा, वो क्या बोल रहा है होगा रे? अबे साला क्यों अंदर पूछ डाल रहा है? नाही किसकी बची? माझी माझी ए हेल्थ के लिए दे ना। Marked a ए वाइल्डमैन location. हेल्थ के लिए दे, हेल्थ दे, हेल्थ दे, हेल्थ दे। अब ओ किसके पास हेल्थ है? हॅलो हॅलो ए पड़ी, फिर से पड़ी काय नहीं। इकडे मस्ती करतोय मारतोय अबे यार पिंग जा रही है मेरी। यश आला का ऑनलाइन? Marked a Team देख। location. अबे तू ऊपर ऊपर हेल्थ के लिए देना पहले कुछ तो। किधर है बंदा? अरे मैं सेफ हूं ना, नहीं तो मैं जाएगा सीधा बंदे के ऊपर। एक फटका और मैं डेड। ए मामा जा लवकर इधर है। यश देख कैसे कर रहा है, यश उसके सामने कूद रहा है। ए यस पण आहे त्यात अबे यश वो मार रहा था ना बंदा, वो यश। किधर है, किधर है? Marked a location. अरे मेरे पास एमो देखो भाई।
रेव दो रे, मार करना वेनम। त्याला नाही दिलं. बॉडी बॉडी उसको बॉडी। हे दाखव. इधर इधर है, Watch इधर है। out! बॉडी Watch पुश out! डालने में कोई फायदा नहीं है। ये भाई मेरी एचपी देख फुल है। सोडण्यासारखी जी काय खाली जाऊ ये बंदा, ये आजा आजा मेरे ऊपर है बे। ए मेरे को पड़ी बे, आजा ना मेरे इधर ही, किधर फुट आ रहा मेरे को। ये उधर ही है वाइल्डमैन। मेरा एचपी देखा, एक गोली। लोग के साथ खेलेगा तो ऐसा ही ये देख मेरा बाद में बोल, मारा क्या उसको? यार मार करना एक बार। नॉक। अबे मैंने दिया नॉक इसको, इधर है वो। टन बेड पे दिया, नॉक है नॉक। अबे लगा नहीं क्या? अबे फिर से बॉडी। Marked a location. फिनिश जॉर्ड। अबे मेरे को हेल्थ दे बे, मैं जोन में ऐसे ही मर जाऊंगा। अबे एचपी देख यार, एचपी देख, कोई तो दो ना। ये थोड़ा बात रे हलवा जरा है गाड़ी तो मामूड़ा में अरे डरते हैं क्या लौड़े पे। ये कैसा साउंड है बे? अरे थांबा हे बातो ने लवडा उलट सांगत रे डॉक लेवर वेगवेगळ्या फुगडा घंटा डॉक लेवर एक कोई फिनिश डाला है। पूरी चंडी ये चंडी पूरी केटीएम लेवर असतात ना ए मार रहा है बे। हो हो अबे मैं मारा यार, आ जाओ यार, आ जाओ यार। केटीएम लेवर अबे वो मार रहा है एक सप्रेसर से इधर Watch से। out! अरे मेरा एचपी दे ब्रो, एचपी दे। पड़ा मेरे को। अबे जोन जा रहा हूँ, जोन ही जा रहा हूँ। कुछ तो दे ना, बैंडेज विंडेज कुछ भी तो दे। ए गोल्डी कुछ है क्या? हाँ मिला मिला, हाँ किट मिला ब्रो। मैं मरेगा देख इधर ही। केतन बाहेर आला ना तर बोलतात केतनच्या केबिन मध्ये गेला ए पिंग जा रही है ये यश। हां हो अरे केबिन अबे यार पिंग देख यार, पिंग देख। एवढ्या तुझ्या लवड्या मुबड्या लवड्याच्या चुप घेऊन घेऊन तावेला बस पिंग देख की नाही तुझी पबजी खेळायची समजलं हाँ तू चुप बैठ लवड़े। हाँ देख देख। यांचे ते पण पोळा ते आहे जवळ ते पण हारतील तुझ्यामुळे ह्याच्या नादा अरे इसके नाद में मत लगो करो मार। जो पाचो अरे जो तुम बेडरूम मध्ये एकटाच झोपत असतो गोल्डी सेफ है क्या? उधर जा रहा है तू? तुला पण बेडरूम आहे
एकटा झोपतो ये इधर बोल्डी एनिमी है. एकटा झोपतो बेडरूम मध्ये Watch out! बेडरूम मध्ये एकटाच झोपतो गाया बेडरूम मध्ये एकटाच झोपतो एक नॉक है. अबे एचपी देख. Watch इधर है out! इधर है. ए गोल्डी पीछे से मार. होल्डी की भी किधर है लाइक तू? नहीं है पब खेलने समझा क्या जैसे पबजी खेलेगा मैं भी देख मेरे पास भी एचपी नहीं. अबे पबजी खेलेगा वो सो रहा तो जा गया मैं गया. हेलो ब्रो. दिमाग की तू हेलो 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 हेलो.